गुड मॉर्निंग। आज हम शुरुआत करेंगे शुरुआत से, गुड मॉर्निंग से। और आज हम जो करेंगे घर में ही करेंगे, क्योंकि आज दिल्ली में लॉकडाउन है 2 दिनों का। आज भी पूरा बंद और कल भी पूरा बंद। मैं उठ गया हूँ, मेरी बेटी को देखिए, इसके सोने का तरीका। अभी ये उठेगी तब आगे बात करेंगे। फिलहाल मिली उठ चुकी है। बाहर पूरा बारिश है, बारिश के साथ साथ पूरा ठंड है। 10 बज गया है लेकिन लग नहीं रहा है कि सुबह हो गया। पूरा ठंडा है। गायब हो गई। अभी आई थी, भूत जैसी दिख रही थी, गायब हो गई, भाग गई। इधर है, इधर है, इधर है, इधर है। ये देखिए, दोनों माँ बेटी लेटी पड़ी है। हाँ, इसे बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है। काम कुछ है नहीं, बस बैठे बैठे टाइम पास ही करना है। मुंह देखिए इसका, कैसा गोबर जैसा लगता है। कुछ नहीं, क्योंकि इसके गिम्बल में सेट करता हूँ मोबाइल को। इनका गुड मॉर्निंग हो गया है, लेकिन उठते उठते 2-4 दिन लग जाएगा इनको। ऐसा नहीं है, ठंड बहुत और इसके तो सोने का बात ही कुछ अलग है। ब्लैंकेट में तो आज तक कभी सोई ही नहीं है। जब भी सोती है तो ब्लैंकेट से बाहर ही, और दुनिया वाले दूसरे लोगों को भी परेशान करती है। उठना, उठना साले, उठना। पूरा दुनिया उठ के लॉकडाउन का मजा ले रहा है और ये सोए सोए लॉकडाउन का मजा ले रही है। सबसे गरीब मैं ही हूँ कि उठ के अपना काम में लग गया। बहुत ठंड है। एक बात अगर बताऊँ मैं आपको, अगर मैं अभी बाहर का सीन दिखाऊँ आपको, कसम से आपको भी मज़ा आ जाएगा। नहीं विश्वास हो रहा है? अभी दिखाता हूँ। बाहर 6 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, बारिश दबा के हो रही है, रात से बहुत तगड़ी वाली। दिखाता हूँ मैं बाहर का सीन कि क्या चल रहा है। ये मेरे घर से बाहर का सीन है, एक बार देखिए आप, क्या मौसम हो गया। लॉकडाउन का असर आपको दिख रहा होगा सड़कों पे, लेकिन लोग अभी भी बिना मास्क के जा रहे हैं। देखिए भाई साहब को, और नीचे बारिश बारिश बारिश, पूरा आकाश बारिश से भरा पड़ा है। मौसम बहुत ठंड होने वाली है आज, बहुत ज़्यादा। हालांकि ठंड तो 2-3 दिन से है, धूप तो उग नहीं रही है और बारिश तगड़ी हो ही रही है लगातार, कंटिन्यू। ये देखिए बाहर बारिश, पानी कितना है। मैं जूम करके अगर आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये सब देखिए पानी। वाह, शिमला का मजा आ रहा है। ये है आज दिल्ली के सुबह सुबह का मौसम। सुबह सुबह क्या कहूँ, ये 10 बज ही गए हैं और लॉकडाउन भी है आज दिल्ली में। आज और कल जो होगा वो घर के अंदर ही होगा, क्योंकि बाहर हम जा नहीं सकते। बाहर जाने पे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होता बाहर जाने पे। सिर्फ पुलिस वाले ना पीठ के ऊपर भारत का नक्शा बना देते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करते। और उस भारत के नक्शा में आपको ढूंढना है कि आप कौन से जगह पे मार खाए हैं। ठंड बहुत है, फिर भी मैं ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। सुबह सुबह उठ के आज मैं सोचा कि सुबह से ही शुरुआत करता हूँ, तो ये सुबह से ही था। और बारिश अगर मैं आपको पीछे से दिखाऊं तो ये देखिए, पूरा बारिश हो रहा है। तगड़ी वाली बारिश हो रही है, हल्की फुल्की नहीं हो रही है, बहुत तेज़ से बारिश हो रही है। अगर सही मायने में पूछिए तो अभी का जो मौसम है वो घर में हीटर चला के सोने वाला है। तो क्यों ना चले और हीटर चालू करते हैं और हीटर चला के सोते हैं। तो उठेगी नहीं लेकिन, हाँ
पता है? चाय? पति को इतना प्यार कब से मिलने लगा भाई कि सुबह सुबह कोई चाय के लिए पूछ रहा हो मुझे? नहीं पीते हैं। भाला मत चलाइए रूम हीटर। रूम हीटर अब भाई जल गया है। ये हमारा ब्लोअर रूम हीटर, गर्म हवा आएगा। आज मैं अपना ना सारा सामान लेके आया हूँ। ये देखिए, आज 2 दिन तो घर में ही रहना है, तो ये भी ले आया। ये मोबाइल स्टैंड भी ले आया, क्योंकि मैं बोला था कि संडे को मैं कुछ स्पेशल करूँगा। तो संडे का वीडियो तो बहुत स्पेशल होने वाला है। और ये जो है, ये मेरा गिम्बल है जिस पर मैं अभी मोबाइल सेट करके रखा हूँ। गिम्बल सही रहता है वीडियो शूट करने के लिए। तो आगे बताते हैं कि क्या क्या हो रहा है। क्या उठूं? उठिए। ये देखिए, लॉकडाउन लॉकडाउन लॉकडाउन। तू उधर क्या देख रही है? उधर नहीं, इधर सेटअप तैयार है अभी फिलहाल। अरे हो गया। क्या मिला है? चाय बिस्किट है। हालांकि मैं चाय पीता नहीं हूँ, फिर भी आज वो छुट्टी है और ठंड भी बहुत है, तो आज ट्राई किया जाएगा। बिस्किट चाहिए? लीजिए बिस्किट लीजिए। नहीं चाहिए? खाने से तो चीज़ों से इसको परहेज है, डॉक्टर ने मना किया है, खाने वाली चीज़ों से दूर रहिए। अभी हम वीडियो ले रहे हैं, ये हम सेल्फी स्टिक से ले रहे हैं। ऐसे रिवॉर्डिंग सिस्टम दिया है, तो इस चीज का फायदा है कि आप दूर से व्यू ले रहे हो। आपको क्या लग रहा है मैं अपने छत से वीडियो ले रहा हूँ? छत पे कैमरा सेट है? नहीं, ये कैमरा है हमारा सेट सेल्फी स्टिक पे, और ये लंबा है तो। और ये देखिए, इस लड़की को देखिए, ये उधर अपना जुगाड़ में सेट कर दी है, ये अपना जुगाड़ में लगी हुई है। बोला हूँ आ जाओ, आ जाओ, देता हूँ तुम्हें, आ जाओ, आ जाओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आ जाओ। बोले हेलो, एक बार हेलो बोलो। ले ले, ठीक है ठीक है, ये ले ये ले ये ले, आजा, ये पकड़ पकड़ आ। हाँ, अब बात करो। हेलो बोलो, मैं हूँ। तुम कौन हो ये बताओ? बात कर। मैं हूँ। करो बात। हेलो, सामने देखो ना। हाँ, हेलो, हिट करी। हेलो,
हेलो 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 बोलो हेलो लाइक कीजिए, लाइक भी बोला भी बातों की शेयर कीजिए, बोलो शेयर कीजिए, नहीं सब्सक्राइब नहीं नहीं लाइक क्यों कर दिया नहीं किया शेयर, बोलोगी तब तो करेंगे। बोलो लाइक शेयर सब्सक्राइब। पोती के बने बोलता है सामने से रख के लोग बनाते हैं, सामने से रखिए ऐसे, अब बनाइए, बोलिए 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 ना, ऐसे बोलिए, ऐसे, हाँ बोलिए। नहीं को सीधा कर दो हाँ सीधा है ना, बोलो ना। मैं जूते में पास है हैं मेरे पास है ये बोलिए, जितना बोलना है बात कीजिए, आपको बात करनी थी ना, लीजिए बात कीजिए, अब तुम बोले लीजिए ना बात कीजिए। तो तो एक चीज में देखने को मिल रहा है कि ये शुरू हो चुकी है ब्लॉगर बनना, क्योंकि सेल्फी स्टिक पकड़ना, गिम्बल पकड़ना, और अब बच्ची है 2.5 साल 3 साल की बच्ची है, फिर भी इतने हिसाब से बात करती है, हेलो हेलो करती है, इसे लगता है कि हाँ कैमरे में देख के कुछ बोलना है। सही है, बढ़िया है। अब देखिए इसका नया कारनामा, क्या कर रही हो, ये हैंड है क्या है, कैसे लगाती हो, लगा के दिखाओ, अच्छे से लगा के दिखाओ, अब पूछो मैं कैसी लग रही हूँ। कैसी लगी हूँ अच्छी नहीं लग रही हो, कितनी लगी गंदी लग रही हो। मैं हूं रोबो बॉय सूट ऑन और तू है गंदी चुड़ैल। ए क्या कर रही है, मार दो कि थप्पड़ थप्पड़ मार दोगी ठीक है खींच के। अरे बेटा जी, चलिए थप्पड़ मारेगी वो भी खींच के, बहुत बढ़िया। दुनिया का सबसे जो सख्त सवाल है, मैं वो कहना चाहता हूं आपसे। सख्त सवाल ये है कि आप सो के उठे हो और छुट्टी का दिन हो और आपकी वाइफ आपसे पूछे कि आपको खाना क्या है, यहाँ देखो डैडी यहाँ देखो और सबसे अच्छी बात यह है कि बनाना तो उसे अपनी मर्जी से ही है, बस एक जो होता है फॉर्मेलिटी वो निभाती है कि खाना क्या है, जो बनाना है उसे वो बनेगा ही। और शायद आज मेरे को लग रहा है कि बनेगा खिचड़ी, सैटरडे स्पेशल खिचड़ी। मैं कभी फोटो खींचो ना ओके तो आ जाओ, और बात कर रहा हूँ मैं ना, नीचे नीचे नहीं आते, इतनी बड़ी ब्लॉगर नहीं हुई है तू अभी कि मैं तेरे पीछे पीछे कैमरा लेके घूमूं, आ जाओ ऊपर। अच्छा आपको ये तो दिखाई नहीं थी, ये भी हमारे पास एक सेटअप है। ये सही है, मतलब DSLR तो है नहीं लेकिन अभी तैयारी चल रही है उसके लिए, ये बढ़िया है। तो मैं आप सबको बता दूं कि आज खाने में अब खिचड़ी स्पेशल होने वाला है। मसाले वाला होगा शायद, गोभी मटर टमाटर खीरा गाजर चुकंदर ये सब 4 चीज़ें डल के बनेगी मसालेदार खिचड़ी। देखते हैं क्या मिलता है। अब खिचड़ी ठीक ही होता है, मसाले वाला खिचड़ी मुझे पसंद है खाने में पापड़ के साथ, लेकिन और थोड़ा सा घी मिल जाए। अब मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये तो देखना है। चलिए ठीक है, आगे की बातें आगे करेंगे। जैसा कि मैंने बताया था कि आज बनेगा खिचड़ी, तो खिचड़ी बनाने में जो सबसे मैं आज बेकार बैठा हूँ तो मेरे को काम मिला है मटर छीलने हाँ, का। तो वो आप छील नहीं रहे हैं। छीलेंगे, अभी हम पहले देखेंगे कि मटर में क्या है। इतना मटर काफ़ी है। अच्छा जी। हाँ तो इतने में बना ले। ये बाहर कितना बारिश हो रहा है, आवाज ही आ रही है बारिश की। और ये लड़की जो आज है वो आज मेहनत करेगी, क्योंकि आज मैं घर पे हूँ, और जब मैं घर पे रहता हूँ ना तो इसके आंखों से आंसू आ जाते हैं। जब तक मैं ऑफिस में हूँ ये यहाँ का शेर है, और जैसे ही मेरे घर में एंट्री हो गया इसकी आंखों से आंसू, क्योंकि आज के दिन भाई, आज और कल ये लॉकडाउन में मुझे भूख भी बहुत ज़्यादा लगता है और तरह तरह के खाने की चीज़ें याद आती है। अभी समोसा बनाओ। वाह, आज तो बिना बोले समोसा होने वाला है। समोसा जब तक रहेगा समोसे में आलू, तब तक रहूंगा मैं तेरा सालू। गला अच्छा नहीं है, गला अच्छा नहीं है, फटे बांस की आवाज आ रही है। मेरा अच्छा क्या लगता है तुम्हें? कुछ नहीं है कुछ नहीं। अच्छा, पूरे दुनिया हमारा दीवाना है और तू कह रही है कि तेरे को अच्छा ही नहीं लगता है। सबसे बड़ा मूर्ख होगा जो आपका कोई दीवाना। तू शादी क्यों की मेरे से, ये बता ना। गलती सुधारा जा सकता है, तू अभी भी जा सकती है, मैं तुम्हें एक बार भी नहीं रोकूंगा, तू जा। गलती आगे लोग करता है तो उसको सुधारा भी जाता है ना। अगर तूने गलती किया तो तू सुधार। ये गलती सुधारी नहीं है। सुधरता है रे,
मैं तुम्हें रोक रहा हूँ, तू जा ना, खिचड़ी बना दे और चली जा। आप रोकते हैं, मेरा पैर पकड़ते हैं। ये आज का दिन भर का मेरा सबसे बड़ा मजाक था। तुम्हें जाना है तू जा, लेकिन पहले खिचड़ी बना दे और मेरे को भरपेट खिला दे। अच्छा, क्यों? और शाम में ले तक छोड़ देना। अच्छा, और जहाँ जाना फिर कल सुबह तक आ जाना खाना बनाने के समय तक। मटर थोड़ा छील दीजिएगा, तो बकवास कर रहे हैं बैठ। हम बकवास कर रहे हैं, हम कितना थके हुए हैं। आज नरेंद्र मोदी जी के कारण मुझे 2 दिन की छुट्टी मिली है। हाँ। कितना एंजॉय करूं मैं, इसे समझ नहीं आता। लेकिन मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि अब ये लॉकडाउन नहीं खुलेगा 2 दिन के बाद, लगा देगा, अब कंटिन्यू हो जाएगा लॉकडाउन। अब ये तू अपने मन की शांति के लिए कुछ भी बोल ले। लॉकडाउन भाई कितना करेगा, फिर वो कितना करेगा? जितना मन होगा उतना करेगा। नहीं, 2-3 सप्ताह में चलेगा, फिर कोई मान भी तो नहीं रहा है। देखिए मार्केट, दुकानें खुल रही है क्या? दुकानें खुल रही है, 5 बजे शाम तक दुकान खुली है, 10 बजे से लेकर 5 बजे तक। उसके बाद पुलिस जो है वो भारत का नक्शा लेके घूम रहा है, किस किस के पीठ पे बनाना है। बात ये है कि ये हमारी आज स्पेशल खिचड़ी बन रही है। इधर क्या है, इसमें शायद चावल है और दाल है। ये चावल दाल को उबाला जा रहा है, और मैंने बताया था कि मसाले वाले खिचड़ी बनेगी, तो उसके लिए दूसरा वैरायटी इधर है, इसे तैयार किया जा रहा है। दोनों को मिक्स करके बनाया जाएगा, लाजवाब होने वाला। ये मसालेदार वाला जो है, गोभी, मटर, आलू, बंदा गोभी, बीन्स, ये सारी चीज़ इसमें डाले हुए हैं। और इधर ये पकड़ा, दोनों को मिला के बनाया जाएगा मसालेदार खिचड़ी। तो देखते हैं कैसा बन के आता है। फाइनली खिचड़ी बन के हो गया है तैयार, और ये है इसके साथ पापड़। अब जा रहा हूँ खाना खा के, देखता हूँ कि कैसा बना है खिचड़ी। देखने से तो स्वादिष्ट लगता है, लेकिन खा के बताना पड़ेगा कि इसमें और है क्या और क्या नहीं है। चलिए खाते हैं इसको। अब देखते हैं, भूख भी बहुत लगा हुआ है। 3 बज गया, 3 बजे ये खिचड़ी प्राप्त हुआ है। पता नहीं अगला रात का खाना मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। शाम के 6 बज रहे हैं, और आज पूरे दिन जो हुआ वो तो हुआ ही। आज स्तुति ने फिर से मेरी सांस पे एक मुक्का मार दिया। आपको मैं सूजन हो गई, अभी मैं दवाई लेके आया हूँ इसके लिए। बहुत दर्द भी हो रहा है। तो चलिए, आज दिन भर का तो काम समाप्त हो गया। अगर मैं आपको, आज धूप उगा नहीं दिल्ली में, जैसा कि आप देख रहे हो, पूरा अभी बारिश वाला ही मौसम है, और ये लगभग अभी चलेगा। देख लीजिए बाहर का सीन। जा रहा हूँ आराम करने, आँखों में दवाई डाल के, क्योंकि आँखों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। चलिए अब कल मिलते हैं आप लोगों से। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।